एक बार मोनू ने एक बहुत ही प्यारी बिल्ली ली। नाम रखा टिंकू। टिंकू दिखने में तो बहुत मासूम थी, पर उसकी शरारतें, उफ। एक दिन वो फ्रिज में घुस गई सिर्फ इसलिए क्योंकि उसे ठंडी हवा चाहिए थी। अगले दिन मोनू का दूध गायब। ढूंढने पर पता चला टिंकू ने स्ट्रॉ से दूध पी लिया। मोनू ने कैमरा लगाया जासूसी के लिए। टिंकू ने कैमरे को ही गिरा दिया। फिर एक दिन उसने अलार्म घड़ी की आवाज सुनाई नहीं दी, क्योंकि टिंकू ने तकिए के नीचे छुपा दी थी। मोनू ऑफिस लेट हो गया, लेकिन टिंकू आराम से सो रही थी। मोनू गुस्से में आया, तभी टिंकू म्याऊं करती हुई गोद में चढ़ गई, और जैसे ही मोनू ने उसे देखा, सारा गुस्सा पिघल गया। आखिर टिंकू थी ही इतनी प्यारी,